أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي دلع لسان صباح بالنطق تبلجه وصرخ قطع الليل المظلم بغياه بتلجلجه وأتقن صنع الفلك الدوار في مقادير تبرجه وشعشع ضياء الشمس بالنور تعججه الذي دل على ذاته بذاته وتنزه عن مجانسته مخلوقاته وجل عن ملائمته كيفياته الذي قرب من خطرات الظنون وبعد عن لحظات العيون وعلم بما كان قبل أن يكون ثم الصلاة والسلام وتحية والكرام على رسول الثقلين رحمة للمشرقين والمغربين جد الحسن والحسين سيدنا ومولانا بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى ولعنة الله على أعدائهم من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ كِتَابَ وَالْمِيزَانَ
فليقوم الناس بالقسط. درود بر محمد و آل محمد. صلی علی محمد و آل. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بالقرآن الكريم وبولاية أمير المؤمنين وأئمة المعصومين عليهم السلام. درود بر محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد. تمام تر تعریفیں خدائے وحدہ لا شریک کے لیے، درود اور سلام محمد اور اہل بیت محمد علیہ الصلاۃ والسلام کی ذوات مقدسہ پر. حمد ہے اس خدا کی کہ جس نے ہمیں اور آپ کو قرآن کریم، ولایت امیر المومنین اور دیگر ائمہ علیہم السلام کی ولایت سے متمسک کیا. پروردگار عالم کا لطف ہے، پروردگار عالم کا احسان ہے، پروردگار عالم کی توفیق ہے کہ اس نے آپ کو اور ہمیں یہ ایک اور موقع عنایت فرمایا ہے کہ ہم اور آپ پہلے درجے میں اس وقت کہیں اور نہیں بلکہ خانہ خدا میں موجود ہیں، اور دوسرے درجے میں فقط خانہ خدا میں موجود نہیں بلکہ فرش عزا پر موجود ہیں، اور تیسرے درجے میں نہ فقط یہ کہ خانہ خدا میں موجود ہیں، نہ فقط یہ کہ فرش عزا پر موجود ہیں، بلکہ زبان سے وہ تذکرہ کر رہے ہیں، کانوں سے وہ تذکرہ سن رہے ہیں جو حجت زمان سے متعلق ہے. درود پڑھے محمد والے محمد پر. مہدویت کے عنوان سے جو اشرہ جاری و ساری ہے، اسی سلسلے کی ایک کڑی یہ آج کی مجلس ہے، اور یقیناً پروردگار عالم کے الطاف میں سے یہ لطف ہے کہ اس نے ہمیں یہ ایک موقع عنایت فرمایا کہ ہم مہدویت کے عنوان سے کچھ گفتگو کریں، اور وہ عناوین کہ جو مہدویت کے ذیل میں قائم ہوں ان کی طرف اشارہ کریں. موضوع اتنا طویل ہے کہ یقیناً 1400 سال تقریباً، اگر ایکچول فگر دیکھنا چاہیں تو 1187 سال تو غیبت کو ہو چکے، اور اس کے بعد آئندہ کتنا عرصہ رہنا ہے خدا کرے کہ اگلے ہی لمحے ظہور ہو جائے، لیکن نہیں معلوم کہ اور اس غیبت نے کتنا طولانی ہونا ہے. تو جہاں فقط غیبت امام اتنی طولانی ہو تو اس کے اوپر بنیاد رکھ کر کوئی گفتگو کی جائے تو وہ مختصر کیسے ہو سکتی ہے؟ اور شخصیت بھی کون سی شخصیت؟ شخصیت بھی وہ شخصیت کہ آدم سے لے کر خاتم تک تمام انبیاء کرام ایک نکاتی ایجنڈے پر کام کر رہے، اور تمام کے تمام انبیاء علیہم السلام ایک دین کو لے کر آئے. یقیناً جو پیغام آدم نے دیا وہی پیغام خاتم نے دیا. درمیان میں جتنے انبیاء گزر گئے جن کا نام بھی ہمیں نہیں معلوم، لیکن پیغام سب کا معلوم ہے کہ یہی پیغام انہوں نے دیا جو پروردگار عالم نے سورہ حدید کی اس آیت میں بیان کیا جسے میں نے سرنامہ کلام قرار دیا. تمام انبیاء کا پیغام ایک، تمام انبیاء کا مشن ایک، جسے آپ اپنی عامیانہ گفتگو میں کہتے ہیں کہ ہم اور وہ ایک پیج پر ہیں. تو واقعتاً اگر کوئی ایک پیج پر ہے تو قرآن کی روح سے انبیاء علیہم السلام ایک پیج پر ہیں، کہ پہلے نے جو بات کہی ہے آخری بھی وہی بات کہہ رہا ہے. یہ خود ایک معجزہ ہے کہ مختلف علاقوں میں رہنے والے افراد جن کا ظاہراً
इस दुनिया के एतबार से अगर देखा जाए तो कोई इर्तिबात भी नहीं था। एक दुनिया के इस कोने में है, दूसरा दुनिया के उस कोने में है, लेकिन अब जब इनकी तालीमात हम तक पहुंच रही हैं और ये तालीमात हम सामने रख कर जब मुशाहिदा कर रहे हैं तो ऐसा लग रहा है कि गोया एक ही चिराग से निकली हुई शुआ है जो मुख्तलिफ दावियों से मुख्तलिफ जिहात में जा रही है। ये खुद इस बात की दलील है कि जो पैगाम आ रहा है वो किसी बशर का पैगाम नहीं हो सकता, यकीनन उसका कलाम है कि जो खालिक़े बशर है। दुरूद पढ़ी मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, जो है तो ये खुद एक मोजज़ा है, ये खुद एक मोजज़ा है कि कैसे हो सकता है कि 1,24,000 अंबिया जिनमें से हम अक्सर के नाम जानते हैं सबका पैगाम एक है। ये खुद दलील है इस बात की कि यकीनन इनका इर्तिबात, इनका ताल्लुक किसी एक मरकज से है जहाँ से इनको अहकामात मिलते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि परवरदिगार आलम ने इन अंबिया को भेजा ही क्यों है, और दूसरा सवाल जो कि गालिबन इस सवाल से पहले मुकदम होना चाहिए और वो ये कि परवरदिगार आलम ने खुद हमें इस दुनिया में भेजा ही क्यों है। पहला सवाल तो ये होना चाहिए कि उसने हमें खल्क किया है तो खल्क ही क्यों किया है, और खल्क कर दिया है तो खल्क करते हुए उसने न फकत ये कि हमें खल्क किया बल्कि हमारी ज़रूरतों को भी हमसे पहले खल्क कर दिया। वो ज़रूरतें जिनको हम जानते तक ना थे, ये छोड़िए कि उनको हासिल किस अंदाज से करना है ये नहीं जानते थे। अरे बाबा वो तो बात की बात है, पहले दर्जे में तो यही नहीं जानते थे कि हमारी ज़रूरत है क्या। वो जिसने हमें खल्क किया हमें भी जानता है, हमारी ज़रूरत को भी जानता है, इसीलिए हमें तो बाद में खल्क किया, पहले ज़रूरत को खल्क कर दिया। बच्चा दुनिया में बाद में आया, ग़िज़ा का इंतज़ाम पहले हो गया। वो जिसको मालूम भी नहीं है कि मेरी ग़िज़ा क्या है, उसकी ग़िज़ा का इंतज़ाम पहले करके भेजा है। आप और मैं दुनिया में नहीं आए थे, दाना पानी दुनिया में आ गया था, ऐसा है, ऐसा ही है ना। दाना पानी पहले आ गया था, बारिश को पहले बरसा दिया था, ज़मीन को पहले आमादा कर दिया था, आपको तो बहुत बाद में उतारा है। तो इसका मतलब ये है कि कुछ मुकद्दमात थे जो परवरदिगारे आलम तख्लीक फरमा रहा था। यकीनन अब समझाने के लिए कह रहा हूँ, हमारे पास लफ्ज़ ख़त्म हो जाते हैं कि परवरदिगारे आलम गोया जो प्लान में शामिल था कि इनको आना है तो इनको आने से पहले ये लवाजमात हैं तो इनको पूरा कर लो, तो दाना भी भेज दिया, पानी भी भेज दिया। लेकिन दूसरी तरफ से अगर देखें तो ये बात भी अपनी जगह तय है कि दाना पानी भेजा तो मुझसे पहले आए, लेकिन एक बात तय है, मुझे दाना पानी के लिए नहीं भेजा है। बहुत बारीक गुफ्तगु है, दकीक बहस है, महदवियत के उन्वान से यहाँ से शुरू किया कि देखिए भेजा तो है, मुकद्दमात को परवरदिगार ने यह तख्लीक तो फरमाया है, लेकिन कहीं भी नहीं ये कहता है कि तुम्हें इसके लिए खल्क कर रहा हूँ। ज़रूरत ज़रूर है तुम्हारी, लेकिन तुम्हारी ज़रूरत है, तुम्हारा मकसद नहीं है, मकसद कुछ और है, उस मकसद में जो कसद छुपा हुआ है वो कुछ और है। वो क्या है? उसको पाने के लिए तुम्हें इसकी भी जरूरत पा सकती है, लाओ इसे भी तख्लीक कर देते हैं। तवज्जो रखिए, बहुत बारीक बहस है। उस चीज को लेने के लिए इसकी भी जरूरत पा सकती है तो लाओ इसको भी तख्लीक कर देते हैं, लेकिन असल चीज कहीं और है। वो क्या है? अब देखना यह है कि वो जो असल चीज है जिसके लिए खल्क कर रहा है, जिसके लिए हमें इस आलम में खल्क कर रहा है, इस आलम में पस्त में शुरू कर रहा, वो क्या शय है कि जिसके लिए उसने हमें यहां के लिए खल्क किया है। बयान करूंगा, लेकिन जरा बुलंद आवाज में दुरूद पढ़ दीजिए।
माशाल्लाह। अब यहां से 5 मिनट की गुफ्तगू मेरी खुश्क है, लेकिन उसी के ऊपर पूरी तकरीर और कल की तकरीर की बुनियाद है। और वो क्या बहुत तवज्जो, परवरदिगार आलम ने जब अपनी कुदरत कामिला से तमाम मखलूकात को खल्क फरमा दिया तो हर मखलूक के अंदर उसके कमाल को रखा, हर मखलूक में उसके कमाल को रखा है। दाने को खल्क किया, पत्थर को खल्क किया, शजर को खल्क किया, हैवान को खल्क किया, इंसान को खल्क किया। तमाम मौजूदात हैं, तमाम अनवा हैं, मुख्तलिफ अनवा हैं, और हन अनवा में उसने उसके कमाल को रखा। बस फर्क सिर्फ इतना है कि कुछ का कमाल कहीं तक है और कुछ का कमाल और ज़रा बलंतर जर्दे तक है, ये बहस अपनी जगह, लेकिन कमाल को सब में रखा। एक दाने में उसने कमाल को रखा, वो क्या, वो ये कि इस दाने को जब आप ज़मीन में बो देंगे तो ये कल तनावर दरख्त बन जाएगा। ये दाने से दरख्त तक का सफ़र इसने तय करना है, ये इसका कमाल है। और इस दाने से दरख्त तक के सफ़र के लिए जो लवाजमात इस दाने को चाहिए वो कौन मुहैया करेगा? क्या ये दाना खुद उन शय को लेगा, उन अशिया को लेगा, या वो देगा इस दाने को कि जिसने इस दाने को खल किया है? अब अगर जहन यहां तक आमादा हो गए हैं तो याद रखिएगा, दाना तो जमीन के बाहर पड़ा हुआ था, दूर से मालूम हो रहा था कंकर है, और वाकयतन पड़ा रह जाता तो कंकर ही रह जाता, लेकिन आपने फकत उसको उठाया और जमीन के हवाले कर दिया। अब मैं लफ्ज बदल रहा हूं, आपने दाने को उठाया और जमीन के हवाले नहीं, उस माहौल के हवाले कर दिया जहां इसने अपने कमाल का सफर करना है। माहौल, इसको नोट कीजिए, किसके हवाले किया? माहौल के हवाले किया। मा हौल, हौल इसी को कहते हैं ना, हौल, हौल और कुव्वत। तो जो मा हौल है उस माहौल में इसके हवाले किया है। क्यों? इसलिए कि अगर इस दाने ने रुश्त करना है तो इसको वो माहौल देना होगा जिस माहौल में रहकर ये अपने लिए रिस्क को समेटेगा और कमाल के सफर को तय करेगा। इसीलिए आपने जमीन को आमादा किया, किसान पहले जमीन आमादा करता है, हल चलाता है, नरम करता है, उसे पानी देता है, थोड़ी खाद डाल देता है ताकि फर्टिलाइजेशन अच्छी हो सके, उसके बाद मौसम का भी इंतजार करता है कि हर मौसम में हर बीज नहीं दिया जाता, यानी कि वो अपने तरीके से हर चीज को अपनी अपनी जगह पर रख देता है। बहुत तवज्जो, वो हर शय को अपनी अपनी जगह पर रखने के बाद इंतजार करता है कि जब हर शय अपने अपने मकाम पर आ जाए, ये वक्त है बीज बोने का, अब ये अपने कमाल तक पहुंच जाएगा। ये जिसे आप कह रहे हैं कि अपने अपने माहौल के एतबार से जब आप इस बीज को हवाले करेंगे तो ये अपने कमाल तक का सफर करेगा। अब यहां पर कुदरत की जो सनायत है उसको देखिएगा कि इसी जमीन में जो तैयार हो गई है, इसी माहौल में जो तैयार हो गया है, जो कि एक मुतदिल माहौल है। मुतदिल माहौल मैंने क्यों कहा? मुतदिल माहौल इसलिए कहा कि ऐसा नहीं है कि पानी से भर दिया आपने, हर बीज को इतना पानी नहीं चाहिए, उसके एतबार से चाहिए। चावल लगाना है मात अलग है, लेकिन गंदुम लगानी है तो जमीन अलग तैयार होगी, उसकी जमीन अलग तैयार होगी। इसका मतलब यह हुआ कि यूं नहीं है कि एक ही अंदाज सबको दे दिया आपने, नहीं, उसके एतबार से आपने उसको उसका माहौल दिया है। ये इस माहौल में रुश्त करेगा, ये इस माहौल में रुश्त करेगा जो इसकी मवाफिकत रखता होगा, जो इससे मुताबिकत रखता होगा, जो इसके मवाफिक होगा।
इसीलिए हमने देखा बतवज्जो कि जब एक मर्तबा जमीन आमादा हो गई तो हमने दो अंदाज के बीज एक ही जगह बो डाले, और एक बीज है आम का बीज और दूसरा बीज है लीमू का बीज। ये हैं वो दो वजूद जिसमें खुदा ने इसके कमाल को रखा है। अब आहिस्ता आहिस्ता इन दोनों दानों ने रुष्ट करना शुरू कर दिया क्योंकि माहौल आमादा था, और इस माहौल की आमादगी के बाद जो इनको मवाफिक आ रहा था इन्होंने खुलकर रुष्ट करना शुरू किया। ये आम का तनावर दरख्त बन गया, वो लीमू का पौधा बन गया, साथ में कई लीमू भी उसमें लटकने लगे। अब आपने क्या किया, यहां से आम को तोड़ा, वहां से लीमू को तोड़ा। अब जरा खाकर देखिए, इसका अपना कमाल, उसका अपना कमाल। ये अपनी मिठास को पहुंच चुका, वो अपनी खटास तक पहुंच चुका। माहौल एक दिया था। दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अगर ये माहौल साजी ना होती तो ना ये आम अपनी मिठास तक पहुंचता, ना ये लीमू अपनी खटास तक पहुंचता। इसको कहते हैं माहौल साजी। अगरचे बागबान पूरे बाग को देख रहा है, लेकिन देख रहा है इस पौधे को माहौल जरा घर के अंदर का चाहिए, और इस पौधे को माहौल बाहर का चाहिए। इसको सूरज की शोआ डायरेक्ट चाहिए, इसे इनडायरेक्ट चाहिए। उसको अंदर रख दिया, अंदर वाले को बाहर रख दिया, यहीं पर फसाद हो जाएगा। गोया माहौल के अंदर ही बागबान ने दो तरह के पौधों को देखा, कहा तुम्हारी जिम्मेदारी तो अंदर है और तुम्हें बाहर जमाने की सख्तियों को झेलना है। पहुंचे या नहीं पहुंचे, चलते हैं आगे आहिस्ता आहिस्ता। मतलब इसको तो अंदर रखा है, कहा देखो तुम तो छुपे रहो, ढके रहो, तुम अगर जमाने के सामने आओगे, एक्सपोज होगे तो जल जाओगे। तो जब कभी भी बाहर भी आना तो ढक कर आना, छुप कर आना, जाहिर होकर ना आना, वरना जल जाओगे। ऐसा है, माहौल खराब भी हो जाएगा ना, और जब माहौल खराब हो जाएगा तो दूसरा भी मुतासर हो जाएगा। बहुत तवज्जो। तो बागबान ने ये तमाम काम कर लिया। अब बहुत तवज्जो रहे, अब नतीजा दे रहा हूं, और वो क्या, बहुत तवज्जो। बिल्कुल इसी अंदाज से अगर माहौल साजी समझ में आ गई है तो ये बताइए कि जब हर वजूद का अपना कमाल है, जब एक दाने के अंदर भी कमाल है, जब एक पत्थर के अंदर भी उसका अपना कमाल है, तो ऐ हजरत इंसान, तू अफजल है या ये दाना और ये पत्थर अफजल है? अफजल तो तू है ना। तो जब इसके अंदर उसने कमाल को रखा है, तेरे अंदर कमाल को नहीं रखा होगा? और अगर तेरे अंदर भी कमाल को रखा है तो कानून ये कह रहा, कानून इलाही ये कह रहा है कि जो कानून बनाया गया, जब तक इस वजूद ने उन कवानीन से फायदा उठाया, कमाल का सफर जारी हो सारी रहा। लेकिन जहां इस वजूद ने कानून से सरफे नजर किया, नतीजा फसाद की सूरत में निकला। बिल्कुल इसीलिए बहुत तवज्जो। यानी ये जो बीज आपने बोया था, इस बीज ने कहीं पे कोई क्लासेस नहीं ली थी कि मुझे जमीन से मिनरल्स को कैसे लेना है। ऐसा हुआ था? कोई इंस्टीट्यूशन है कि हम बीज को सिखाते हैं कि सीड जर्मिनेशन कैसे होता है? दुनिया का कोई ऐसा, कोई भी नहीं, कोई इंस्टीट्यूशन नहीं। अरे आप तो कोई इंस्टीट्यूशन मक्खी के लिए नहीं देखेंगे कि शहद की मक्खी शहद बनाना सीखती कहां से है? है? कौन सिखाता है उसे? किसने रखा है उसके अंदर कमाल को?
कोई तो है ना, अभी मैंने नाम नहीं लिया उसको ही काम, कोई तो है कि जो काम, और क्या कमाल को रखता है कि एक ही नौ की अगर मक्खी है, एक छत्ता उस कोने पे लगा है, दूसरा इस कोने पे लगा है, क्या आपकी क्वालिटी कंट्रोलर करते होंगे, जरा जाके क्वालिटी तो चेक करके देखिए, जो टेस्ट उधर मिलेगा वही टेस्ट वहां मिलेगा, उसके पास तो आईएसओ 9002 का सर्टिफिकेट भी नहीं है। तो ये कौन है जो उसे सर्टिफाई करके भेज रहा है? इसका मतलब ये है कि वो अपने अपने माहौल में बेहतरीन काम कर रही है। क्यों? उसके अंदर परवरदिगार ने उस कानून को रख दिया है और वो उस कानून के ऊपर अमल करने पर, अब जो जुमला कह रहा हूं वो बहुत अहम है, जिसे कहते हैं कलीदी किरदार अदा करेगा, ये उस कानून पर अमल करने की पाबंद है। इसके पास चॉइस नहीं है कि इस कानून से डेविएट करेगी, उस बीच के पास चॉइस नहीं है कि वो उस कानून से डेविएट करेगा, मगर जब तक उन कवानीन के माहौल में रहेगा रुष्ट करेगा, लेकिन जैसे ही माहौल में जाएगा इसका रुष्ट शुरू हो जाएगा। अब इसका अपना इख्तियार नहीं है। यही बतलाना चाह रहा हूं अपने सारे सुनने वालों को, ये बीज का कमाल था जो ये खुद इस अंदाज से, जिसे कहते हैं खुदकार अंदाज से, अपने कमाल की तरफ जा रहा था, लेकिन चूंकि तू अशरफुल मखलूकात है, तुझे उंगली पकाकर हम नहीं चलाएंगे, कानून हम बताएंगे चलना तुझे खुदो। दुरूद पढ़िए मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। कानून हम बताएंगे लेकिन चलना तूने होगा, और जब जब चलता रहेगा कामयाबी ओ कामरानी का सफर तय करता रहेगा। इसीलिए उसने कुछ कवानीन को वजा फरमाया, इन कवानीन को पहुंचाने के लिए वसीला किसे करार दिया। अभी मेरी बहस बहुत खुश्क हो जाएगी कि अगर मैं दूसरे वाले कवानीन की तरफ चला जाऊं, मैं अभी एक कानून की बात कर रहा और कुछ कवानीन की बात कर रहा, यानी उसने इन कवानीन को पहुंचाने के लिए जो एक सिलसिला रखा, ये वो जरूरत थी जो आपकी और मेरी असल जरूरत थी। क्यों आए थे? रुष्ट करने के लिए। ये रुष्ट हो नहीं सकता जब तक कानून पे अमल ना करो, कानून तुम तक आ नहीं सकता जब तक दरमियान में अंबिया को करार ना दिया जाए। इसीलिए सूरह हदीद की 25 नंबर की आयत में परवरदिगार ने ऐलान फरमाया, लकद अरसलना रसूलना बिल बय्यिनात व अनज़लना माहुमुल किताब वल मीज़ान लियक़ूमुन नासु बिल क़िस्त, और यकीनन बतहकीक भेज दिया परवरदिगार ने रसूलों को बिल बय्यिनात रोशन निशानियों के साथ, وَأَنزَلْنَا مَعْهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ, اور ان کے ساتھ اتارا کتاب کو اور میزان کو۔ Now the question is کہ اگر کتاب کافی تھی تو کتاب کے ساتھ میزان کو کیوں اتارا؟ वो जो कहते हैं कि हमारे लिए किताब काफी है, उन्होंने कुरान की ये आयत क्यों नहीं पढ़ी कि जो कह रहा कि वलकदर सलना रसूलना बिल बयनात व अनजलना माहुम, इनके साथ उतारा कुरान को या किताब को और मीजान को। किताब के साथ मीज़ान को रखने की इल्लत क्या है, वजह क्या है? कुरान हो या कोई किताब हो, उसके साथ मीज़ान का होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए कि जो किताब है वो है टेक्स्ट, जो किताब है वो है तहरीर। आपने एक आयत पढ़ी, आपने दूसरी आयत पढ़ी, खुदा मालूम उसका मतलब आपने क्या अखज किया,
वो मतलब अखज किया जो नबी बतला रहे हैं या वो मतलब ले लिया जो आपका दिल चाह रहा था। तो अब अगर वो मतलब ले लिया जो आपका दिल चाह रहा था तो मुझे बतलाइए, ये तो किताब है, हाथ पकड़ कर तो रोकेगी नहीं। इसीलिए साथ में मीज़ान को ज़रूर करार दे दिया कि जो मतालिब आप अखस कर रहे हैं ज़रा मीज़ान पर ला कर तोल लेना कि सही लिए हैं या गलत। का दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, रेफरेंस है उसकी वेरिफिकेशन के लिए, उसकी वैलिडेशन के लिए, उसकी तहफ्फुज के लिए। उसने साथ में मीज़ान को करार दे दिया। और आप और हम अच्छी तरह जानते हैं कि मीज़ान पर क्या तुलता है, क्या तुलता है मीज़ान पर, क्या तोला जाता है, जिसे आप स्केल कहते हैं। बहुत सी अकसाम के स्केल्स दुनिया में मौजूद हैं या नहीं हैं? क्या आपके पास एक स्केल जो होता है दुनिया की सारी चीज़ें उस स्केल पे तुल जाती हैं? ऐसा है? ऐसा नहीं होता। अगर कोई केजी तोलना हो तो स्केल क्या है? तराजू पे तुलता है, जिसे आप तराजू कहते हैं। ठोस चीज़ तोलनी है तो किलोग्राम में तुलेगी ना। मास को देखना है तो कितना मास है, इतने केजी है। और अगर उसी वक्त आपको कोई लिक्विड तोलना हो तो क्या करेंगे? अब क्या है, अब वो उसके लिए दोबारा वही तराजू केजी में तोलेंगे, अब केजी नहीं चलेगा, अब क्या चलेगा? लीटर्स है। गैस को कैसे तोलेंगे? लीटर्स में नहीं, उसके क्यूबिक सेंटीमीटर है। यानी आप शय बदल रहे हैं, वहाँ मीज़ान बदल रहा है। समझ रहे हैं? आप शय बदल रहे हैं और वहाँ मीज़ान बदल रहा है। आपने कहा लिक्विड, कहा मीज़ान ये। आपने कहा ये ठोस है, मीज़ान ये। आपने कहा ये गैस है, कहा मीज़ान ये। यानी जो शय तोली जाए मीज़ान उस शय से मुताबिकत का होना चाहिए। अगर मीज़ान और शय में मुताबिकत नहीं होगी तो फिर वो शय तुल नहीं सकेगी। समझ में आ गई बात? अब आइए कुरान ही की तरफ रुजू करते हैं। अब अगर वो कहता है वुदअ अल मीज़ान, करार तो उसी ने दिया है ना, ये जो उसने मीज़ान करार दिया है इस मीज़ान पर क्या तोलेगा, क्या चीज़ तुलेगी? यकीनन आपके और हमारे आमाल तुलेंगे। तो इसका मतलब आमाल तुलने के लिए भी कोई मीज़ान चाहिए। तो जो आमाल तुलने के लिए मीज़ान होगा वो क्या होगा? शय है आमाल, तो मीज़ान क्या होगा? शय से मुताबिकत रखने वाला। अब मेरे आमाल में से एक शय निकली नमाज, अब मुझे बतलाइए ये नमाज जो तुलेगी केजी में तुलेगी, लीटर्स में तुलेगी या क्यूबिक सेंटीमीटर में तोलेगी? मियाँ ये यूनिट कौन सा होगा इसको तोलने के लिए? तो जवाब वही है कि देखो यूनिट नहीं, असल तो मुताबिकत रखने वाली शय होगी। यानी कि क्या, यानी मीज़ान में होता ये है कि एक तरफ तो शय होती है और दूसरी तरफ कोई स्टैंडर्ड होता है और उस स्टैंडर्ड को देखकर शय को तोल लिया जाता है। अब बतलाइए लेकर आए हैं आप नमाज, नमाज उठाने के बाद मैं स्टैंडर्ड की नमाज कहाँ से लूंगा? आप 1444 हिजरी में नमाज पढ़ रहे हैं, लाओ 1444 हिजरी में हमने एक मीज़ान को कायम किया है, देखो तुम्हारी नमाज में और हजरत की नमाज में कितना फासला। दुरूद बर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। ज़ियारत आले यासीन पढ़ेंगे ना तो सलाम इसी अंदाज से कर लीजिएगा जब आप नमाज पढ़ रहे हो। अल्लाहु अकबर। तो मीज़ान समझ में आया। अब आइए कि और ज़ियारतों के ऊपर भी नज़र करते हैं। तो जनाब अमीर की ज़ियारत में जुमला नज़र आता है सलाम अलैका या मीज़ानुल आमाल, सलाम हो आप पर ए आमाल के मीज़ान। यानी तुमने जो अमल किया है इस अमल को तो
बोलने के लिए सामने किसकी शख्सियत? अली इब्न अबी तालिब अल दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। وانزل معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط। अब यहीं पर आ जाइए और आपको एक और हदिया कर देता हूँ, हदीस से बयान कर देता हूँ, अभी तक तो कुरान चल रहा था। अब बतलाइए कि यहाँ तो रखा है मीज़ान और इसके बराबर में रखी है किताब। इसका मतलब ये है, बहुत तवज्जो रहे, अंबिया को भेज रहा है कुरान के या किताब के साथ भेज रहा है, मीज़ान के साथ भेज रहा है, ऐसा ही है ना, भेज रहा है इनके साथ। ठीक, नबी आए, किताब आई, बय्यनात के साथ आए, किताब आई, मीज़ान आया, यानी नबी आए हैं तो मीज़ान और किताब को ले करके आए हैं। मीज़ान यहाँ नहीं बनाया है, मीज़ान तो बन चुका था, लाया गया है, एक बात तो ये तय हो रही। और ये भी समझ में आ रहा कि अब अगर दरमियान से नबी जा रहे हैं तो वो जो शय साथ आई है वो यहाँ रहेगी, ये जा रहे हैं, वो शय क्या है जो यहाँ रह जाएगी? रसूल अल्लाह से पूछा, जवाब दिया, इन्नी तारिकुन फीकुम थकलैन किताब अल्लाह व इत्रती अहल बैती। समझ में आ गया, किताब अल्लाह के साथ वो मीज़ान कौन सा है जो आप छोड़कर जा रहे, वो वही मीज़ान है इत्रती अहले बैती। मा इन तमसक्तुम बिहिमा लन तदल्लू अबदा व इन्नहुमा लन यफ्तरिका हत्ता यरदा इलैयल हौज, कि ये जो मैं छोड़े जा रहा हूं जब तक तुम इनसे मुतमस्सिक रहोगे, यानी तुमने इनसे मुतमस्सिक होना है, इनसे ना कहना कि मुझसे मुतमस्सिक हो जाए, ये दोनों आपस में मुतमस्सिक हैं, तुमने इतना करना है, इनका दामन पकड़ लेना है। क्यों? ये खुद कमाल पर है, तुम्हें भी बा कमाल कर दें। दुरूद पढ़िए मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये जो अभी दुआए तवस्सुल पढ़ रहे थे इसीलिए पढ़ रहे थे, या वजीहान इंदल्लाह, वो जो लेकर आए थे वो जो कहा मौलाना ने कि यहाँ पर वो दुआ मांग लीजिए, वही तो असल मौका था। या सादाती व मवावली, मांगा क्या उनसे आपने पूरी दुआ पढ़ने के बाद? और जो दुआ पढ़ रहे थे तो जुबान के ऊपर कुछ चीज़ें नहीं ला रहे थे, दिल में रखी हुई थी, लेकिन कह क्या रहे थे? कह यही रहे थे, या वजीहन इंदल्लाह। वजीह कहते हैं जो साहिबान वजाहत हैं, या इसका आमियाना तर्जुमा कर लें, वजी वज से है, चेहरे से है ना, यानी कहते हैं ना कि भाई इनकी तो बड़ी फेस वैल्यू है कि अगर फकत फोन कर देते हैं तो काम हो जाता है, इतने इख्तियारात हैं। तो और वो भी जब हम कभी काम कराने के लिए लेके जाते हैं तो वो कहता है, आपको तो मैं नहीं जानता, बस वो जिन साहब ने कहा था मैं तो उनको जानता हूँ, आपको मैं नहीं जानता, उनकी वजह से आपका काम कर रहा हूँ। इसी को तो फेस वैल्यू कहते हैं ना, मैंने बिल्कुल आमियाना तर्जुमा करके बयान कर दिया। इसी चीज़ को आप कह रहे हैं, या वजीहान, ऐ वो वजी अल्लाह के आगे, जानते हैं मैं अपनी हाजत क्या लेकर आया हूँ, मैं हाजत यही लेकर आया हूं, इश्फा लना, मेरी भी शिफात कर दे इंदल्ला, यानी जैसी वजाहत आपकी है यकीनन मैं ये नहीं बन सकता हूं, लेकिन बहरहाल कोशिश तो कर सकता हूं कि आप जैसा ना बन सकूं, लेकिन कुछ हद तक आपकी झलक तो मुझ में आनी चाहिए, इसलिए आप ही से तवस्सुल कर रहा, ऐ अल्लाह के सामने वजी मेरी भी शिफात कर दीजिए अल्लाह के सामने, कि मैं भी उसके सामने बावकार हो जाऊं। दुरूद बर मोहम्मद व आले, ये है दुआए तवस्सुल। इसीलिए वसला तवस्सला, यही तवस्सुल है। और वसीला क्या है? आपके वसीले से ये काम हो जाएगा, मैं खुद से कोशिश करूंगा तो क्या मैं, क्या मेरी कोशिश।
ये जो आये करीमा के अंदर ऐलान हो रहा, हमने भेजा रसूलों को, हमने भेजा इनके साथ रोशन निशानियों को, हमने भेजा इनके साथ किताब को और मीज़ान को, किस लिए? बस यहाँ पर मुख्तसर करूँगा, किस लिए? ये असल है, असल परवरदिगार को इनको भेजने की ज़रूरत क्या थी? अब बताता है ज़रूरत क्या थी। सब काम तो हम करेंगे, बयानात हम देंगे, किताब हम उतारेंगे, हम रसूलों को हम मंसूब उनको करेंगे और आप तक भेजेंगे, लेकिन एक काम है वो है बहुत अहम, और वही काम हम नहीं करेंगे, वो तुमने करना है। और वो क्या है? लियकूम नासु बिल क़िस्त, तवज्जो रखिए, लियकूम नासु बिल क़िस्त, ये वो काम है जो हमने करना है, यानी कि क्या, ताकि लोग अदल के साथ कयाम करें। ये जो अदल के साथ कयाम करना है, ये अंबिया ने नहीं करना है, अंबिया ने फैसिलिटेट करना है, कदम आपने उठाना है, कानून उन्होंने बतलाना है, कदम आपने उठाना है। जिस वक्त आप कदम उठाएंगे लियकूमुन्नासु बिलक़िस्त, तो वो जो अंबिया के भेजने का मकसद है वो भी पूरा हो जाता है, और जमीन में अदल और इंसाफ नाफिज हो जाता है। बिल्कुल इसी का समरा हजरत हुज्जत की शख्सियत है, कि हदीस में बयान हुआ कि जब हजरत हुज्जत जहूर फरमाएंगे तो यमलाउल अर्ज, कि वो अर्ज को भर देंगे, किस तरीके से, अदल व क़िस्त तमाम अदल व जौरा, जमीन को अदल और इंसाफ से ऐसे पुर कर देंगे जैसे वो ज़ुल्म व जौर से भर चुकी होगी। तो बस नतीजा मिल गया, वो ये कि हजरत हुज्जत के जहूर का और इनकलाब महदी का एक नुकाती एजेंडा जमीन पर अदल और इंसाफ का कयाम होगा। उसके बाद क्या होगा? कहा बस अदल और इंसाफ से एक मर्तबा तुम माहौल साजी तो करो, जो वजूद में कमाल है, फिर उसका कमाल देखना। दुरूद बर मोहम्मद वाले मो, जज़ाकल्लाह। बखैर खूबी इख्तिताम पज़ीर हो, कमाल ये, बल्कि मैं यूँ कहूँ कि तमामियत तक पहुँचे, कमाल तक पहुँचे वो सफ़र जो अल्लाह की जानिब सफ़र है। बस अज़ीज़ों, इसी के लिए तमाम अंबिया ने मेहनतें की, इसी के लिए तमाम आइम्मा अथार अलैहिस्सलाम ने इसी अदल के क़याम के लिए कोशिशें की, इसी के इस्तमरार के लिए यकीनन तमाम अंबिया को जिस मुश्किलात से गुजरना पड़ा उसका बयान यकीनन ज़ुबान से बाहर आए, हमारी कुदरत से बाहर आए। अंबिया अलैहिस्सलाम के बाद उनके औसिया, और ख़ास इस वक्त आपके और हमारे इमाम ज़मान का जो एक नुकाती एजेंडा है वो भी यही है कि मेरे नासिर तैयार हो जाएं। नासिर तैयार हो जाएंगे तो क्या होगा? यकीनन अदल को ज़मीन पर नाफिस करने के लिए आमादगी का इजहार करेंगे, और फिर हम यकीनन ज़ुहूर फरमाएंगे। बस असीसों, एक वाक़या नकल करूँगा और मजलिस तमाम कर दूँगा। वाक़या हमारे उस्ताद ने हमें
तकरीबन कोई 98-99 की बात है बतलाया था, और ये वाकया उन्होंने अपने उस्ताद से खुद खुद सुना, और उन्होंने उस शख्स से मुलाकात की जिसका वाकया बयान करने जा रहा हूँ। बहुत तवज्जो समझिए, इमाम ज़मान का दर्द समझिएगा, क्या चीज़ चाहिए। कुम के नवाह में एक छोटा सा गांव, उस गांव में मौजूद एक छोटी सी मस्जिद, उस मस्जिद में उस गांव के चंद लोग आते और नमाज पढ़ते थे। पेश इमाम बहुत बातकवा, बहुत ही बाफजीलत, लेकिन जो उनका बेटा था उसमें फ़कत एक खूबी थी, और वो यही कि ये इन पेश इमाम का बेटा है, और कोई खूबी नहीं थी, कोई कमाल नहीं था, कोई इल्म नहीं था, बस ये था कि इनकी रगों में इनका खून है और बस। खुदा का करना ऐसा हुआ कि पेश इमाम का इंतकाल हो गया, लोगों को बहुत दुख हुआ, बेटे में बाप की झलक आती थी, तो उन्होंने चाहा कि मुसल्ले को बेटा ही आबाद करे कि इसको देखकर बाप भी याद आता रहेगा, वो भी मौजूद रहेंगे, बेटे को पेश इमाम बना दिया। अल्लाहु अकबर, ये कहानी नहीं है, वाकया हुआ, बन गए पेश इमाम। बनना नहीं चाहता था, लोगों ने जोर दिया, बना दिए, नमाजें पढ़ना शुरू कर दी, मगर अंदर से दिल तो आमादा नहीं है, इल्म तो नहीं है, बस पढ़ा रहे हैं, बहुत जैसी तैसी हो रही है। अब लोगों ने कुछ अपने वाजिबात भी देना शुरू कर दिए, अब जब वाजिबात आना शुरू हो गए तो फिर नीयत बदलते तो देर नहीं लगती है, और ये माल आने के बाद कहाँ गया, कब खाया, कैसे खाया, कुछ पता नहीं। एक अरसे तक तो ये काम होता रहा, लेकिन एक दिन जब ये मसल्ले पे बैठे हुए, अचानक से वो कहते ना, एक झटका सा लगता है, आँख खुलती है इंसान की, कहा ये मैं क्या कर रहा हूँ, मेरे बाबा पूरी ज़िंदगी गुजार दी यहाँ पर, मैं उनकी जगह पर बैठकर ये नजिस काम कर रहा हूँ। इतना शर्मिंदा हुआ, इतना शर्मिंदा हुआ, खुदा से गिड़गिड़ा कर तौबा कर रहा है, खुदा से माफ़ी तलब कर रहा है, लेकिन फिर खुद ही ख्याल आया कि ये काफ़ी नहीं है, नमाज के लिए लोग आए, इससे पहले कि ये नमाज पढ़ाते, नमाज वगैरह तो एक तरफ रखी, पलट कर कहने लगे, ऐ लोगों तुमसे एक बात करनी है, और वो ये कि मेरे अंदर के आलम तो ये है, कोई इल्म वगैरह तो है नहीं, तुम लोगों ने इतने माल वगैरह मुझे कब कब से क्या क्या दिया, मेरे पास कोई हिसाब नहीं है, वो भी सब बराबर कर चुका, बस इतना सुनना था। आपको पता है लोग तो होते ही जज्बाती हैं, उसके बाद जो उन्होंने उसकी खातिर मदारात की वो आप बेहतर समझते हैं किस अंदाज से की होगी, किसी ने गालियाँ दी, किसी ने इस कदर मार पीट कर गांव से निकाल दिया कि शक्ल न दिखाना तुम इस गांव के अंदर, निकल जाओ यहाँ से। ये निकल गया, जख्मों से चूर चूर भी है, निकल तो खड़ा हो गया है, लेकिन बहरहाल जख्मों से तो दर्द हो रहा है, लेकिन दिल बड़ा मुतमईन है कि मैंने कुछ गलत नहीं किया, मैंने एतराफ़ जुर्म किया है, और अब एक और नीयत भी कर लेता है और कहता है कि मैं वैसा बन जाऊँगा जैसे मेरे बाबा थे। ये अंदर से अजम लेकर चला है, लेकिन कहाँ जाऊँ, किसके पास जाऊँ, क्या करूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा, ना जेब में पैसा है, बस चला चला जा रहा है, कोई रास्ता समझ में नहीं आ रहा। अचानक से एक शख्स नमूदार हुआ है और आकर कहता है कि सुनो, इस तरफ चले जाओ, थोड़ी ही फासले पर एक बस्ती है, वहाँ पर एक इस नाम के हजरत रहते हैं, शेख हैं, उनके पास जाकर कहना कि मुझे आपके एक दोस्त ने भेजा है और मुझे आप तालीम दे दीजिए, नाम ये है उनका। अब ये उस मदर वहाँ गांव में पहुँचा और पूछते पूछते उन साहब के घर पे पहुँच गए, बाहर निकले, कहा ये नाम है, हाँ हम हैं, कहा मुझे एक साहब ने भेजा है और आपके पास के आप मुझे तालीम दें। अच्छा, हमारे पास भेजा है, कहा जी आपका नाम यही है ना, ये नाम लिया था उन्होंने, कहा ठीक है, कल से आप हमारे पास इतने बजे आ जाया करें। अब ये शेख साहब जो हैं वो रोज़ शाम में दर्स दे रहे हैं इनको, वहाँ मदरसे में दर्स देते थे सुबह, और यहाँ शाम में घर में दे रहे हैं, तो आपको तो मालूम है ना कि हफ्ता, दस दिन, महीना, डेढ़ महीना तक तो सिलसिला चला।
दरमियान में वो साहब जिन्होंने पता बताया था, ये इनको गाहे बगाहे मिलते थे, पूछते थे क्या पढ़ रहे हो, क्या हो रहा है, और ये हालचाल बयान करते थे। यहाँ इनकी जौजा मोहतरमा को ये बात बहुत बुरी लगी कि एक तो सारा दिन मदरसे में होते हैं, अब ये एक नई मुसीबत आ गई है कि घर में आने के बाद भी ये साहब आ जाते हैं और सारा टाइम यहाँ चला जाता है। इनको बहुत बुरा लगता था। एक दिन क्या हुआ कि वो जो साहब उनको मिले थे, पूछते रहते थे, एक दिन मिले तो कहने लगे कि आज दर्स लेने जा रहे हो ना, तो वो जो किताब है ना तुम्हारी, वो शेख का जो कमरा है ना उसके ऊपर एक ताक है, उसका कपड़ा हटाना तो उस कपड़े के अंदर एक कपड़े में लिपटी हुई किताब रखी हुई है, वो वहां से निकाल लेना। अच्छा, अब आ गए, दरवाजा खुला, शेख साहब सामने और अफसरदा से हैं, कहा बहुत माजरत, आज हम दर्स ले नहीं सकेंगे क्योंकि सुबह से किताब ढूंढ रहा हूं, मिल नहीं रही है। कहा वो तो आपके कमरे में जो ताक है उसके अंदर वो लिपटी हुई है कपड़े में, तुम्हें किसने बताया? कहा मेरे दोस्त ने बताया। फौरन से गए, जाके ताक में से देखा, वो किताब रखी हुई थी, निकाल के ले आए। कहा तुम मुझे अपने दोस्त से मिलवाओगे? कहा हाँ। कहा मुझे अपने दोस्त से मिलवाओ, उनको लेकर आओ। कहा मसला ही नहीं है, मैं मिलवाता हूँ। अब जरा दर्द समझिए, गया वहां। अब जब उनके मुलाकात होती तो कहता है कि वो मेरे उस्ताद आपसे मिलना चाहते हैं। तो एक जवाब आया, कहा हम तुम्हारे उस्ताद से नहीं मिल सकते, उनसे कहना कि जब वो तुम जैसे हो जाएंगे तो हम आ जाएंगे। बस ये जुमला सुनना था, वो परेशान हो गया कि मैं उस्ताद को क्या कहूंगा और ये क्या जुमला क्या कह रहे हैं कि वो मुझ जैसे हो जाएंगे, वो उस्ताद है, मैं शागिर्द हूं, मैं उन जैसा कैसे हो जाऊंगा? समझ नहीं आया, बाकी बहरहाल मुंह लटका कर वहां गया। यहां पर दरवाजे को उन्होंने दक्कल बाप किया, पहला ही सवाल निकलने के बाद क्या किया उन्होंने, यही कहा, कहने लगे कहां है तुम्हारे दोस्त लेकर आए? कहा उस्ताद वो नहीं आए। कहा क्या कहा उन्होंने मेरे बारे में? कहा मैं आपको बता नहीं सकता। कहा तुम वही लफ्ज बयान करो जो उन्होंने कहा है। अब बस एक जुमला कहा। कहा उस्ताद मुझे जबान में ताकत नहीं है, मैं आपके सामने वो कहूँ। कहा नहीं, तुम्हें वही लफ्ज कहने हैं जो कहे गए हैं। कहा वो कह रहे थे कि जब आप मुझ जैसे हो जाएंगे तो वो आ जाएंगे। अल्लाह अकबर, क्या शय है? खुलूस, यानी कि जो इखलास ये रखता है तड़प के साथ, अगर ये इखलास रखने लगे लोग हम आ जाएंगे। इसका मतलब बहुत तवज्जो रहे, यही वही दुख है कि ऐसा नहीं है कि उनके इल्म की कदर नहीं थी, इल्म की कदर थी तो नाम लेकर भेजा था, लेकिन बहरहाल वहाँ इल्म था, यहाँ खुलूस था। इधर इल्म नहीं, वहाँ खुलूस नहीं। जिस दिन ये दोनों शय जगजा हो जाए, अगले ही लम्हे वो जो आना चाहते हैं आ जाए। ये है दर्द इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का। गैबत में कोई इस अंदाज से आंसू बहा रहा है, क्यों? इसलिए कि मुंतकिम करबला है। गैबत तुलानी हो रही है तो उसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि जो करबला का इंतकाम लिया जाना है वो अभी रुका हुआ है। दरे ज़हरा जलाने वालों से इंतकाम अभी बाकी है। हर गुजरता हुआ दिन जो हमें एक दिन के बाद दूसरा दिन नमूदार हो जाता है, अजीजों असलन ये इंतकाम में देर हो रही है। किसके लिए? एक तो वो जालिम थे जिन्होंने जुल्म किया, और दूसरे जालिम खुदा ना खास्ता वो ना करार पाए जिनके सबब गैबत तुलानी हो रही है। परवरदिगार से तो हम यही दुआ करेंगे ना, हमें जालिमीन में ना शुमार करना। हमारा गुजरता हुआ हर दिन हमारे इमाम के जुहूर की जमीना साजी करता हुआ होना चाहिए। महदवियत का पैगाम यही पैगाम है। बस अजीजों, जब आप जुहूर फरमाएंगे तो यकीनन उस हर हर लम्हे का इंतकाम लेंगे जो सैयद शोहदा ने असरे आशूर इस अंदाज से उठाया। वो इंतकाम के जो के इस अंदाज से जारा की कमाई को करबला में लूट लिया गया, उसका इंतकाम अभी बाकी है। इस अंदाज से इंतकाम है वो इम्तिहान जो 61 हिजरी इमाम हुसैन के बाद
امام زمان نے دیا کہ جب اپنے بابا کو دفن کرنے کے لیے آتے ہیں بنی اسد سے چٹائی کو مانگ لیتے ہیں, اے بلی اسد کوئی چٹائی ہے تو دے دو تاکہ میں اپنے بابا کو قبر میں اتار سکوں. عزیزو آج تو بڑا عالی شان روزہ بنا ہوا ہے نا, لیکن جب آپ زیارت کیجئے گا آپ کی آنکھیں سونے اور چاندی میں گم نہیں ہونی چاہیے. ان سونے چاندی کے پیچھے جو قبر ہے اور اس قبر میں جو لاش ہے وہ بہت خستہ جوڑ جوڑ الگ ہو چکا, اسی لیے راوی نے لکھا ہم نے دیکھا جب میرا امام اپنے بابا کو قبر میں لٹانے کے لیے ایک حصے کو ڈارے دوسرا حصہ. اللہ انا للہ و انا الیہ راجعون وسيعلم الذين ظلموا اي من خلب ينقلبون. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد. پروردگار تجھے واسطہ محمد اور اہل بیت محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا فرش عذاب پر جتنے مومنین تشریف فرما ہے جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے, پروردگار ان تمام سننے والوں کے گناہ نے کبیرہ و صغیرہ معاف فرما. پروردگار ہم سب کو امام زمان کے ناصروں میں سے شمار فرما. پروردگار تجھے واسطہ محمد اور اہل بیت محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا, ہمارے امام زمان بالکل ویسا ہی ہے جیسے ہم چاہتے ہیں. پروردگار ہمیں ایسا بنا دے جیسے ہمارے امام زمان ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں. امام زمان علیہ السلام کے دل کو ان کے ظہور کے ذریعے سے شاد اور خوشنود فرما, ہمیں ان کے آوان اور انصار میں سے قرار دے. یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظہور الحجاج.